कभी कभी लगता है जैसे जिंदगी एक खामोश दरिया हो जो अपने अंदर हजारों कहानियां लिए बहता रहता है। कोई इसके किनारे खुशियों के घर बनाता है, कोई अपने ख्वाब इसके पानी में बहा देता है, और कोई अपने दिल की बातें इसके हवाले करके आगे बढ़ जाता है। मगर इस दरिया की सबसे खूबसूरत बात यह है कि ये हर कहानी को अपने अंदर संभाल लेता है। मेरी कहानी भी शायद इसी दरिया के पानी में लिखी गई एक ऐसी तहरीर है जिसे वक्त मिटा नहीं सका। जब पहली बार तुम मेरी जिंदगी में आए थे तो मुझे ये अंदाजा नहीं था कि एक दिन तुम्हारा नाम मेरी हर सोच, हर दुआ और हर ख्वाब का हिस्सा बन जाएगा। मुझे नहीं मालूम था कि एक मामूली सी मुलाकात एक ऐसी याद बन जाएगी जो बरसों बाद भी ताजा रहेगी। और मुझे ये भी मालूम नहीं था कि मोहब्बत इतनी खामोशी से दिल में जगह बना लेती है कि इंसान को खबर भी नहीं होती, और वो पूरी दुनिया से ज्यादा किसी एक शख्स को अजीज समझने लगता है। मैंने तुम्ही हमेशा इन लोगों से मुख्तलिफ पाया जो सिर्फ बातें करते हैं और फिर वक्त के साथ बदल जाते हैं। तुम्हारी मौजूदगी में एक अजीब सा सुकून था, ऐसा सुकून जो शोर में भी महसूस होता था, और खामोशी में भी तुम्हारी बातों में एक सच्चाई थी जो दिल को छू लेती थी। और तुम्हारी मुस्कुराहट में एक ऐसी रोशनी थी जो उदास दिनों को भी रोशन कर देती थी। जब तुम करीब होते थे तो वक्त बहुत तेजी से गुजर जाता था, और जब तुम दूर होते थे तो एक एक लम्हा सदियों जैसा महसूस होता था। शायद यही मोहब्बत की पहचान है कि इंसान फासले को मेलों में नहीं बल्कि एहसासों में नापने लगता है। रात के आखिरी पहर जब आसमान पर सितारे अपनी खामोश महफिल सजाते हैं और दुनिया नींद की आगोश में खो जाती है, तो मैं अक्सर खिड़की के पास बैठकर माजी के दरीचे खोलता हूँ। वहाँ तुम्हारी आवाज की बाज़गश्त सुनाई देती है, तुम्हारी हंसी की रोशनी दिखाई देती है, और वो तमाम लम्हे दोबारा जिंदा हो जाते हैं जिन्हें वक्त पीछे छोड़ आया है। मैं सोचता हूँ कि कितनी अजीब बात है कि कुछ लम्हे जन सी कन में गुजर जाते हैं, मगर इनकी याद पूरी उम्र साथ चलती है। और कुछ लोग चंद दिनों के लिए जिंदगी में आते हैं, मगर इनका असर हमेशा के लिए रह जाता है। मैंने जिंदगी से बहुत कुछ सीखा है, ये भी कि हर ख्वाब पूरा नहीं होता, हर दुआ तो भूल नहीं होती, और हर ख्वाहिश हकीकत नहीं बनती। मगर मैंने ये भी सीखा है कि जो चीज दिल से की जाए वो कभी ज़ाया नहीं होती। सच्ची मोहब्बत भी ऐसी ही होती है, वो चाहे मंजिल तक पहुंचे या रास्ते में रख जाए, अपने पीछे एक खूबसूरत रोशनी छोड़ जाती है जो इंसान की पूरी जिंदगी को मनमोर कर देती है। मैं जब भी अपनी माजी की तरफ देखता हूँ तो मुझे सबसे ज्यादा कीमती वो लम्हे लगते हैं जिनमें खलूस था, जिनमें सच्चाई थी, और जिनमें किसी के लिए बेगर्ज दुआ थी। कभी बारिश होती है तो मुझे यूं महसूस होता है जैसे आसमान भी किसी पुरानी कहानी को याद कर रहा
कभी शाम के वक्त सूरज आस्ता आस्ता अफक के पीछे छुपता है, तुम्हें देर तक आसमान के रंग बदलते हुए देखता रहता हूँ। और दिल में ये ख्याल होता है कि मोहब्बत ही शायद शाम की तरह होती है, नरम खामोश खूबसूरत और यादों से भरपूर। मैंने कभी मोहब्बत को हासिल करने का नाम नहीं समझा, मेरे नजदीक मोहब्बत किसी के लिए इच्छा सोचने का नाम है, किसी की खुशी में खुश होने का नाम है, और किसी के गम में दिल से दुआ करने का नाम है। इसीलिए कभी कभी यूं लगता है जैसे जिंदगी एक खामोश दरिया हो, जो अपने अंदर हजारों कहानियां लिए बहता रहता है। कोई इसके किनारे खुशियों के घर बनाता है, कोई अपने ख्वाब उसके पानी में बहा देता है, और कोई अपने दिल की बातें इसके हवाले करके आगे बढ़ जाता है। मगर इस दरिया की सबसे खूबसूरत बात यह है कि ये हर कहानी को अपने अंदर संभाल लेता है। मेरी कहानी भी शायद इसी दरिया के पानी में लिखी गई एक ऐसी तहरीर है जिसे वक्त मिटा नहीं सका। जब पहली बार तुम मेरी जिंदगी में आए थे तो मुझे ये अंदाजा नहीं था कि एक दिन तुम्हारा नाम मेरी हर सोच, हर दुआ और हर ख्वाब का हिस्सा बन जाएगा। मुझे नहीं मालूम था कि एक मामूली सी मुलाकात एक ऐसी याद बन जाएगी जो बरसों बाद भी ताजा रहेगी। और मुझे ये भी मालूम नहीं था कि मोहब्बत इतनी खामोशी से दिल में जगह बना लेती है कि इंसान को खबर भी नहीं होती और वो पूरी दुनिया से ज्यादा किसी एक शख्स को अजीज समझने लगता है। मैंने तुम्हें हमेशा इन लोगों से मुख्तलिफ पाया जो सिर्फ बातें करते हैं और फिर वक्त के साथ बदल जाते हैं। तुम्हारी मौजूदगी में एक अजीब सा सुकून था, ऐसा सुकून था, ऐसा सुकून जो शोर में भी महसूस होता था और खामोशी में भी। तुम्हारी बातों में एक सच्चाई थी जो दिल को छू लेती थी, और तुम्हारी मुस्कुराहट में एक ऐसी रोशनी थी जो उदास दिनों को भी रोशन कर देती थी। जब तुम करीब होते थे तो वक्त बेतेजी से गुजर जाता था, और जब तुम दूर होते थे तो एक एक लम्हा सदियों जैसा महसूस होता था। शायद यही मोहब्बत की पहचान है कि इंसान फासले को मेलों में नहीं बल्कि एहसासों में नापने लगता है। रात के आखिरी पहर जब आसमान पर सितारे अपनी खामोश महफिल सजाते हैं और दुनिया नींद की आगोश में खो जाती है, तो मैं अक्सर खिड़की के पास बैठकर माजी के दरीचे खोलता हूँ। वहाँ तुम्हारी आवाज की बाज गश्त सुनाई देती है, तुम्हारी हंसी की रोशनी दिखाई देती है, और वो तमाम लम्हे दोबारा जिंदा हो जाते हैं जिन्हें वक्त पीछे छोड़ आ रहा है। मैं सोचता हूँ कि कितनी अजीब बात है कि कुछ लम्हे चंद सेकंड में गुजर जाते हैं, मगर इनकी याद पूरी उम्र साथ चलती है। और कुछ लोग चंद दिनों के लिए जिंदगी में आते हैं, मगर इनका असर हमेशा के लिए रह जाता है। मैंने जिंदगी से बहुत कुछ सीखा है, ये भी कि हर ख्वाब पूरा नहीं होता, हर दुआ कबूल नहीं होती, और हर ख्वाहिश हकीकत नहीं बनती। मगर मैंने ये भी सीखा है कि जो चीज दिल से की जाए वो कभी ज़ाये नहीं होते। सच्ची मोहब्बत भी ऐसी ही होती है, वो चाहे मंजिल तक पहुंचे या रास्ते में रुक जाए, अपने पीछे एक खूबसूरत रोशनी छोड़ जाती है जो इंसान की पूरी जिंदगी
मैं जब भी अपने माजी की तरफ देखता हूँ तो मुझे सबसे ज्यादा कीमती वो लम्हे लगते हैं जिनमें खलूस था, जिनमें सच्चाई थी और जिनमें किसी के लिए बेगर्ज दुआ थी। कभी बारिश होती है तो मुझे यूं महसूस होता है जैसे आसमान भी किसी पुरानी कहानी को याद कर रहा हो, जैसे हर बूंद अपने साथ कोई याद लेकर जमीन पर इतर रही हो। और इन बूंदों के दरमियान मुझे तुम्हारी बातें सुनाई देने लगती हैं। कभी शाम के वक्त सूरज आस्ता आस्ता अफक के पीछे छपता है तो मैं देर तक आसमान के रंग बदलते हुए देखता रहता हूँ और दिल में ये ख्याल आता है कि मोहब्बत भी शायद शाम की तरह होती है, नरम, खामोश, खूबसूरत और यादों से भरपूर। मैंने कभी मोहब्बत को हासिल करने का नाम नहीं समझा, मेरे नज़दीक मोहब्बत किसी के लिए अच्छा सोचने का नाम है, किसी की खुशी में खुश होने का नाम है और किसी के गम में दिल से दुआ करने का नाम है। इसीलिए अगरचे वक्त में बहुत से फासले पैदा कर दिए, मगर मेरी दुआओं में आज भी तुम्हारा नाम शामिल है। कभी कभी लगता है जैसे जिंदगी एक खामोश दरिया हो जो अपने अंदर हजारों कहानियां लिए बहता रहता है। कोई इसके किनारे खुशियों के घर बनाता है, कोई अपने ख्वाब इसके पानी में बहा देता है और कोई अपने दिल की बातें इसके हवाले करके आगे बढ़ जाता है। मगर इस दरिया की सबसे खूबसूरत बात यह है कि ये हर कहानी को अपने अंदर संभाल लेता है। मेरी कहानी भी शायद इसी दरिया के पानी में लिखी गई एक ऐसी तहरीर है जिसे वक्त मिटा नहीं सका। जब पहली बार तुम मेरी जिंदगी में आए थे तो मुझे ये अंदाजा नहीं था कि एक दिन तुम्हारा नाम मेरी हर सोच, हर दुआ और हर ख्वाब का हिस्सा बन जाएगा। मुझे नहीं मालूम था कि एक मामूली सी मुलाकात एक ऐसी याद बन जाएगी जो बरसों बाद भी ताजा रहेगी। और मुझे ये भी मालूम नहीं था कि मोहब्बत इतनी खामोशी से दिल में जगह बना लेती है कि इंसान को खबर भी नहीं होती और वो पूरी दुनिया से ज्यादा किसी एक शख्स को अजीज समझने लगता है। मैंने तुम्ही हमेशा इन लोगों से मुख्तलिफ पाया जो सिर्फ बातें करते हैं और फिर वक्त के साथ बदल जाते हैं। तुम्हारी मौजूदगी में एक अजीब सा सुकून था, ऐसा सुकून जो शोर में भी महसूस होता था और खामोशी में भी तुम्हारी बातों में एक सच्चाई थी जो दिल को छू लेती थी। और तुम्हारी मुस्कुराहट में एक ऐसी रोशनी थी जो उदास दिनों को भी रोशन कर देती थी। जब तुम करीब होते थे तो वक्त बहुत तेजी से गुजर जाता था और जब तुम दूर होते थे तो एक एक लम्हा सदियों जैसा महसूस होता था। शायद यही मोहब्बत की पहचान है कि इंसान फासले को मेलों में नहीं बल्कि एहसासों में नापने लगता है। रात के आखिरी पहर जब आसमान पर सितारे अपनी खामोश महफिल सजाते हैं और दुनिया नींद की आगोश में खो जाती है तो मैं एक सर खिड़की के पास बैठकर माजी के दरीचे खोलता हूँ। वहाँ तुम्हारी आवाज की बाज़ गश्त सुनाई देती है। तुम्हारी
तुम्हारी हंसी की रोशनी दिखाई देती है, और वो तमाम लम्हे दोबारा जिंदा हो जाते हैं जनी वक्त बीच छोड़ आया है। मैं सोचता हूँ कि कितनी अजीब बात है कि कुछ लम्हे जन सी गन में गुजर जाते हैं, मगर इनकी याद पूरी उम्र साथ चलती है। और कुछ लोग चंद दिनों के लिए जिंदगी में आते हैं, मगर इनका असर हमेशा के लिए रह जाता है। मैंने जिंदगी से बहुत कुछ सीखा है, ये भी कि हर ख्वाब पूरा नहीं होता, हर दुआ तो भूल नहीं होती, और हर ख्वाहिश हकीकत नहीं बनती। मगर मैंने ये भी सीखा है कि जो चीज दिल से की जाए वो कभी ज़ाया नहीं होती। सच्ची मोहब्बत भी ऐसी ही होती है, वो चाहे मंजिल तक पहुंचे या रास्ते में रख जाए, अपने पीछे एक खूबसूरत रोशनी छोड़ जाती है, जो इंसान की पूरी जिंदगी को मनमोर कर देती है। मैं जब भी अपनी माज़ी की तरफ देखता हूँ तो मुझे सबसे ज्यादा कीमती वो लम्हे लगते हैं जिनमें खलूस था, जिनमें सच्चाई थी, और जिनमें किसी के लिए बेगर्ज दुआ थी। कभी बारिश होती है तो मुझे यूं महसूस होता है जैसे आसमान भी किसी पुरानी कहानी को याद कर रहा हो, जैसे हर बूंद अपने साथ कोई याद लेकर जमीन पर उतर रही हो, और इन बूंदों के दरमियान मुझे तुम्हारी बातें सुनाई देने लगती हैं। कभी शाम के वक्त सूरज आस्ता आस्ता अफ़क़ के पीछे छुपता है, तुम्हें देर तक आसमान के रंग बदलते हुए देखता रहता हूँ, और दिल में ये ख्याल होता है कि मोहब्बत शायद शाम की तरह होती है, नरम खामोश खूबसूरत और यादों से भरपूर। मैंने कभी मोहब्बत को हासिल करने का नाम नहीं समझा, मेरे नजदीक मोहब्बत किसी के लिए इच्छा सोचने का नाम है, किसी की खुशी में खुश होने का नाम है, और किसी के गम में दिल से दुआ करने का नाम है। इसीलिए कभी कभी यूं लगता है जैसे जिंदगी एक खामोश दरिया हो, जो अपने अंदर हजारों कहानियां लिए बहता रहता है। कोई इसके किनारे खुशियों के घर बनाता है, कोई अपने ख्वाब उसके पानी में बहा देता है, और कोई अपने दिल की बातें इसके हवाले करके आगे बढ़ जाता है। मगर इस दरिया की सबसे खूबसूरत बात यह है कि ये हर कहानी को अपने अंदर संभाल लेता है। मेरी कहानी भी शायद इसी दरिया के पानी में लिखी गई एक ऐसी तहरीर है जिसे वक्त मिटा नहीं सका। जब पहली बार तुम मेरी जिंदगी में आए थे तो मुझे ये अंदाजा नहीं था कि एक दिन तुम्हारा नाम मेरी हर सोच, हर दुआ और हर ख्वाब का हिस्सा बन जाएगा। मुझे नहीं मालूम था कि एक मामूली सी मुलाकात एक ऐसी याद बन जाएगी जो बरसों बाद भी ताजा रहेगी। और मुझे ये भी मालूम नहीं था कि मोहब्बत इतनी खामोशी से दिल में जगह बना लेती है कि इंसान को खबर भी नहीं होती और वो पूरी दुनिया से ज्यादा किसी एक शख्स को अजीज समझने लगता है। मैंने तुम्हें हमेशा इन लोगों से मुख्तलिफ पाया जो सिर्फ बातें करते हैं और फिर वक्त के साथ बदल जाते हैं। तुम्हारी मौजूदगी में एक अजीब सा सुकून था, ऐसा सुकून था, ऐसा सुकून जो शोर में भी महसूस होता था और खामोशी में भी। तुम्हारी बातों में एक सच्चाई थी जो दिल को छू लेती थी और तुम्हारी
मुस्कुराहट में एक ऐसी रोशनी थी जो उदास दिनों को भी रोशन कर देती थी। जब तुम करीब होते थे तो वक्त बेतेजी से गुजर जाता था, और जब तुम दूर होते थे तो एक एक लम्हा सदियों जैसा महसूस होता था। शायद यही मोहब्बत की पहचान है कि इंसान फासले को मेलों में नहीं बल्कि एहसासों में नापने लगता है। रात के आखिरी पहर जब आसमान पर सितारे अपनी खामोश महफिल सजाते हैं और दुनिया नींद की आगोश में खो जाती है, तो मैं अक्सर खिड़की के पास बैठकर माजी के दरीचे खोलता हूँ। वहाँ तुम्हारी आवाज की बाज़गश्त सुनाई देती है, तुम्हारी हंसी की रोशनी दिखाई देती है, और वो तमाम लम्हे दोबारा जिंदा हो जाते हैं जिन्हें वक्त पीछे छोड़ आ रहा है। मैं सोचता हूँ कि कितनी अजीब बात है कि कुछ लम्हे चंद सेकंड में गुजर जाते हैं, मगर इनकी याद पूरी उम्र साथ चलती है। और कुछ लोग चंद दिनों के लिए जिंदगी में आते हैं, मगर इनका असर हमेशा के लिए रह जाता है। मैंने जिंदगी से बहुत कुछ सीखा है, ये भी कि हर ख्वाब पूरा नहीं होता, हर दुआ कबूल नहीं होती, और हर ख्वाहिश हकीकत नहीं बनती। मगर मैंने ये भी सीखा है कि जो चीज़ दिल से की जाए वो कभी ज़ाये नहीं होते। सच्ची मोहब्बत भी ऐसी ही होती है, वो चाहे मंजिल तक पहुंचे या रास्ते में रुक जाए, अपने पीछे एक खूबसूरत रोशनी छोड़ जाती है जो इंसान की पूरी जिंदगी को मनोर कर देती है। मैं जब भी अपने माजी की तरफ देखता हूँ तो मुझे सबसे ज्यादा कीमती वो लम्हे लगते हैं जिनमें खलूस था, जिनमें सच्चाई थी, और जिनमें किसी के लिए बेग़रज़ दुआ थी। कभी बारिश होती है तो मुझे यूं महसूस होता है जैसे आसमान भी किसी पुरानी कहानी को याद कर रहा हो, जैसे हर बूंद अपने साथ कोई याद लेकर जमीन पर इतर रही हो, और इन बूंदों के दरमियान मुझे तुम्हारी बातें सुनाई देने लगती हैं। कभी शाम के वक्त सूरज आस्ता आस्ता अफक के पीछे चलता है तो मैं देर तक आसमान के रंग बदलते हुए देखता रहता हूँ, और दिल में ये ख्याल आता है कि मोहब्बत भी शायद शाम की तरह होती है, नरम, खामोश, खूबसूरत पर यादों से भरपूर। मैंने कभी मोहब्बत को हासिल करने का नाम नहीं समझा, मेरे नज़दीक मोहब्बत किसी के लिए अच्छा सोचने का नाम है, किसी की खुशी में खुश होने का नाम है, और किसी के गम में दिल से दुआ करने का नाम है। इसीलिए अगरचे वक्त में बहुत से फासले पैदा कर दिए, मगर मेरी दुआओं में आज भी तुम्हारा नाम शामिल है। कभी कभी लगता है जैसे जिंदगी एक खामोश दरिया हो जो अपने अंदर हजारों कहानियां लिए बहता रहता है। कोई इसके किनारे खुशियों के घर बनाता है, कोई अपने ख्वाब इसके पानी में बहा देता है, और कोई अपने दिल की बातें इसके हवाले करके आगे बढ़ जाता है। मगर इस दरिया की सबसे खूबसूरत बात यह है कि ये हर कहानी को अपने अंदर संभाल लेता है। मेरी कहानी भी शायद इसी दरिया के पानी में लिखी गई एक ऐसी तहरीर है जिसे वक्त मिटा नहीं सका। जब पहली बार तुम मेरी जिंदगी में आए थे तो मुझे ये अंदाजा नहीं था कि एक दिन तुम्हारा नाम मेरी हर सोच, हर दुआ और हर ख्वाब का हिस्सा बन जाए।
मुझे नहीं मालूम था कि एक मामूली सी मुलाकात एक ऐसी याद बन जाएगी जो बरसों बाद भी ताजा रहेगी। और मुझे ये भी मालूम नहीं था कि मोहब्बत इतनी खामोशी से दिल में जगह बना लेती है कि इंसान को खबर भी नहीं होती, और वो पूरी दुनिया से ज्यादा किसी एक शख्स को अजीज समझने लगता है। मैंने तुम ही हमेशा इन लोगों से मुख्तलिफ पाया जो सिर्फ बातें करते हैं और फिर वक्त के साथ बदल जाते हैं। तुम्हारी मौजूदगी में एक अजीब सा सुकून था, ऐसा सुकून जो शोर में भी महसूस होता था और खामोशी में भी। तुम्हारी बातों में एक सच्चाई थी जो दिल को छू लेती थी, और तुम्हारी मुस्कुराहट में एक ऐसी रोशनी थी जो उदास दिनों को भी रोशन कर देती थी। जब तुम करीब होते थे तो वक्त बहुत तेजी से गुजर जाता था, और जब तुम दूर होते थे तो एक एक लम्हा सदियों जैसा महसूस होता था। शायद यही मोहब्बत की पहचान है कि इंसान फासले को मेलों में नहीं बल्कि एहसासों में नापने लगता है। रात के आखिरी पहर जब आसमान पर सितारे अपनी खामोश महफिल सजाते हैं और दुनिया नींद की आगोश में खो जाती है, तो मैं अक्सर खिड़की के पास बैठकर माजी के दरीचे खोलता हूँ। वहाँ तुम्हारी आवाज की बाज गश्त सुनाई देती है, तुम्हारी हंसी की रोशनी दिखाई देती है, और वो तमाम लम्हे दोबारा जिंदा हो जाते हैं जिन्हें वक्त बीच छोड़ाया है। मैं सोचता हूँ कि कितनी अजीब बात है कि कुछ लम्हे जन सी कन में गुजर जाते हैं, मगर इनकी याद पूरी उम्र साथ चलती है। और कुछ लोग चंद दिनों के लिए जिंदगी में आते हैं, मगर इनका असर हमेशा के लिए रह जाता है। मैंने जिंदगी से बहुत कुछ सीखा है, ये भी कि हर ख्वाब पूरा नहीं होता, हर दुआ तो भूल नहीं होती, और हर ख्वाहिश हकीकत नहीं बनती। मगर मैंने ये भी सीखा है कि जो चीज दिल से की जाए वो कभी ज़ाया नहीं होती। सच्ची मोहब्बत भी ऐसी ही होती है, वो चाहे मंजिल तक पहुंचे या रास्ते में रख जाए, अपने पीछे एक खूबसूरत रोशनी छोड़ जाती है जो इंसान की पूरी जिंदगी को मनमोर कर देती है। मैं जब भी अपनी माजी की तरफ देखता हूँ तो मुझे सबसे ज्यादा कीमती वो लम्हे लगते हैं जिनमें खलूस था, जिनमें सच्चाई थी, और जिनमें किसी के लिए बेगर्ज दुआ थी। कभी बारिश होती है तो मुझे यूं महसूस होता है जैसे आसमान भी किसी पुरानी कहानी को याद कर रहा हो, जैसे हर बूंद अपने साथ कोई याद लेकर जमीन पर उतर रही हो, और इन बूंदों के दरमियान मुझे तुम्हारी बातें सुनाई देने लगती हैं। कभी शाम के वक्त सूरज आस्ता आस्ता अफक के पीछे छुपता है, तुम्हें देर तक आसमान के रंग बदलते हुए देखता रहता हूँ, और दिल में ये ख्याल होता है कि मोहब्बत शायद शाम की तरह होती है, नरम खामोश खूबसूरत और यादों से भरपूर। मैंने कभी मोहब्बत को हासिल करने का नाम नहीं समझा, मेरे नजदीक मोहब्बत किसी के लिए इच्छा सोचने का नाम है।